दोस्तों क्या होगा अगर 2 लाख मैचस्टिक से बने घर में मुर्गे को रखकर जला दिया जाए। सबसे पहले 2 लाख माचिस की तीलियों से इस घर को बनाया, जिसे बनाने लिए लगभग 2 दिन का समय लगा होगा। उसके बाद उन्होंने इस जिंदा मुर्गे को इस घर में रखकर देखा कि ये मुर्गे इस घर में सही से आ पाते हैं या नहीं। उसके बाद इस चिकन को एल्यूमिनियम पेपर में लपेटकर इस घर में रख दिया गया। दोस्तों यहाँ पर कोई जिंदा मुर्गे को नहीं जलाया गया है, बल्कि यहाँ पर एक मरी हुई मुर्गी को रखा गया है। उसके बाद जब इन माचिस की तीलियों में आग लगाई जाती है तो ये आग काफी देर तक जलती रहती है, जिससे एल्यूमिनियम पेपर में रखी हुई चिकन अच्छी तरह से पक जाती है।